एकदम ज़ोरों की खांसी आ रही है आपको और वो रुक नहीं रही है, एक मैं आपको ट्रिक बताती हूँ। जो चने होते हैं या मराठी में उसे हम फुटाने बोलते हैं, वो आप एक मुट्ठी भर के खा लीजिए। कंडीशन ये है कि उसके बाद में आपको पानी नहीं पीना है। फिर मुझे बताइए कि आपकी ये जो एकदम स्ट्रॉन्ग वाली सर्दी और एकदम कंटिन्यूसली आने वाली खांसी इससे रुकती है कि नहीं। दिस इज़ ओनली टेम्प्ररी, बट यू शुड सीक मेडिकल एडवाइस इफ़ यू रियली नीड हेल्प।